أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة ومن يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يدعو نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب السخط فإنما نحن به ولا أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وقال النبي صلى الله عليه وسلم كل أمة يدخلون الجنة إلا من أبى قيل ومن أبى قال ومن أتاني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى میرے محترم بھائیو اللہ تعالیٰ کا بے پناہ احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ساری مخلوقوں سے اعلیٰ مخلوق انسان بنا دیا ہے اللہ کا احسان کہ نہیں بہت بڑا احسان کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ساری مخلوقوں کے دنیا کے اندر پتنی کتنے لاکھ مخلوق ہیں اور ان کتنے لاکھوں مخلوق سے زیادہ اعلیٰ اور افضل مخلوق کون سی ہے انسان سب سے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم سب سے اعلیٰ مخلوق اللہ تعالیٰ نے اس روئے زمین پر اگر کوئی پیدا کی ہے تو وہ انسان ہے اور دوسرا اللہ تعالیٰ کا احسان کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں انسان بنانے کے بعد مسلمان بنا دیا ہے اللہ کا احسان کہ نہیں بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں انسان بنانے کے بعد مسلمان بنا دیا اسلام جیسی عظیم دولت نصیب فرمائی اسلام جیسی اعلیٰ ترین دولت ہمیں نصیب فرما اس جیسی دولت دنیا میں کوئی نہیں سب سے اعلیٰ اور سب سے افضل یہ دولت انسان کے پاس اسلام کے اور انسان سب سے افضل اور مسلمان سب سے افضل کب ہوگا کہ جب وہ اللہ اور اس کے رسول کے تابع زندگی گزارے گا نہ تو وہ جو دوسری مخلوق ہیں جن کو ہم کراہت سے شمار کرتے ہیں ان مخلوقوں سے بھی بدترین یہ بھی انسان ہی ہے اگر یہ دوسرے راستے پر چلے تو اس سے زیادہ کوئی بدترین نہیں ہے اگر یہ سیدھے راستے پر چلے تو اس سے زیادہ کوئی افضل نہیں فرشتوں سے بہتر ہے انسان بننا مگر پڑتی ہے اس میں محنت زیادہ اگر انسان محنت کرے تو فرشتے کیا چیز فرشتوں سے بھی افضل ہے یہ انسان کہ فرشتے وہ ہیں ایک ہزار ایک لاکھ ایک کروڑ ایک ارب فرشتہ نہیں ہے بلکہ آسمانوں پر ایک انچ بھی ایسی جگہ نہیں ہے جہاں فرشتے کے پاؤں نہیں فرشتے کھڑے وہاں ایک ذرا بھی جگہ نہیں اللہ کی اتنی مخلوق ہے فرشتے اور وہ ایسے نہیں ہیں
कि जैसे हम हैं, कुछ इबादत कर ली और कुछ काम कर लिया, अगर वो सजदे में पड़ा है तो उस वक़्त से जब वो पैदा हुआ है और उस वक़्त तक खड़ा सजदे में रहेगा जब क़यामत आ जाए। पैदा होने से क़यामत तक सजदे में है, और जो रकू में है वो पैदा होने के बाद से रकू में और क़यामत तक वो रकू में। ऐसी इबादत और ऐसा अफजल तरीन फरिश्ते, इनसे भी इंसान अफजल है कि जो अल्लाह की कभी भी नाफरमानी नहीं करते, कभी भी नाफरमानी नहीं करते। एक तरफ अल्लाह का हुक्म और दूसरी तरफ उनका मानना, जिस तरह सहाबा का था। इसीलिए अल्लाह ताला ने दुनिया के अंदर जो इमाम भेजा हमारे लिए वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और उनके जो मुत्तबे और ताबईन लोग पैदा किए वो भी ऐसे मुत्तबे थे। आप सल्लम बाद में निकालते और वो पहले हाजिर खड़े। लेकिन आज हमारे अंदर वो इस्लाम नहीं है जिसकी वजह से आज हम जिल्लत और रिसवाई की जिंदगी गुजार रहे, सर उठाकर हम नहीं जी रहे, ना जी सकते हैं, ना जी रहे हैं ना जी सकते हैं। अल्लाह उसके रसूल का यह फैसला, अगर तुम अल्लाह और उसके रसूल की तबाह कर लोगे, अल्लाह और उसके रसूल को राजी कर लोगे, अल्लाह को अपना महबूब जान लोगे, अल्लाह के साथ तुम मोहब्बत करने लग जाओगे और इसके बदले में अल्लाह तुम्हें जन्नत अता कर देगा, अल्लाह तुम पर राजी हो जाएगा। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर बड़ी मुख्तसर और जामे एक बात बतलाई, बड़ी मुख्तसर मगर बड़ी जामे। इंसान उस बात पर अगर अमल कर ले तो कामयाबी का यही जीना, कामयाबी के लिए यही काफ़ी है। आज हम आपकी ज्यारत के लिए आगे और आप हमारी ज्यारत के लिए और कुरान हदीस की बात सुनने के लिए ज्यारत करना, ये भी वल्लाह है बहुत बड़ा अजर। मुसलमान का मुसलमान के साथ मिलना, मुसलमान मुसलमान के साथ मुलाकात करनी, ये भी बड़ा अजर। हदीस कुदसी मुझे याद आ गई, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमाया कि हक्कत मोहब्बती बिल मुतज़ाबिरीन फीहा, सही हदीस कुदसी। फरमाया कि अल्लाह अपने ऊपर उस आदमी के लिए मोहब्बत को फर्ज कर देता है कि जो आदमी एक दूसरे भाई से इखलास के साथ मिलने के लिए आ जाता है। अल्लाह कोई मोहताज है हमारे साथ मोहब्बत करने का? अल्लाह को हमारे साथ कोई बड़ी ज़रूरत है मोहब्बत करने की? अल्लाह नऊज़ बिल्लाह कोई हमारे कैदी हैं, आज़ाद हैं, जो चाहे कर सकते हैं, लेकिन अपने ऊपर क्यों फ़र्ज़ किया? फरमाया जो मुसलमान ये अमल करता है, मुझे महबूब और मोहब्बत उसके मेरे दिल में इतनी बढ़ जाती है कि मैंने इस बात को अपने ऊपर लाजम कर दिया कि जो आदमी किसी मुसलमान की खालिस अल्लाह के लिए ज्यारत के लिए चला जाए, बिल मुतज़ाबिरीन अलैहि। और अल्लाह ने दूसरी जगह पे फरमाया अलहुब्बु लिल्लाह वलबुग्दु फिल्लाह, तुम्हारी मोहब्बत किसके लिए हो? अल्लाह के लिए हो। अगर किसी से मोहब्बत है तो माल दौलत मामला दुनिया कारोबार और रिश्तेदारी के लिए नहीं बल्कि अल्लाह के लिए हो, तमा लालच के लिए नहीं बल्कि अल्लाह के लिए हो। अलहुब्बु लिल्लाह वलबुग्दु फिल्लाह, अगर किसी से नाराज़गी है तो अल्लाह के लिए, अगर किसी से दोस्ती है तो फ़कत अल्लाह को राज़ी करने, किसी और मकसद के लिए नहीं, किसी और गरज के लिए नहीं। और जो मन अहब्बा लिल्लाह व अबगद लिल्लाह व आता लिल्लाह व मना लिल्लाह, फरमाया कि जो आदमी किसी से मोहब्बत करता है अल्लाह के लिए, बुग़्ज़ रखता है अल्लाह के लिए, और कोई चीज़ खर्च करता है तो अल्लाह के लिए, और कोई चीज़ मना करता है रोक लेता है तो अल्लाह के लिए, तो फरमाया फ़कद इस्तकमल ईमान, वो पक्के और पक्का और सही और कामिल मुसलमान और ईमान वाला।
वो सही ईमान वाला है, उसका ईमान मुकम्मल है कि जो आदमी सारे काम दुनिया और दीन के अल्लाह के लिए करता है, अल्लाह को राजी करने के लिए। लेकिन हमारी हालत ये नहीं मेरे भाइयों। अगर हम दो चीज़ें, ये मोहब्बत, अल्लाह राज़ी, अल्लाह हमसे क्या है मोहब्बत करने लग जाएगा। अगर हम मुसलमान से मोहब्बत करेंगे, अल्लाह हमसे मोहब्बत करने, अल्लाह ताला ने एक मेयार बताया हदीस में और कुरान में। कुरान में कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह, कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह, अगर तुम चाहते हो कि अल्लाह तुमसे मोहब्बत करे, चाहते हो कि नहीं चाहते? चाहते हो? सबकी आवाज़ नहीं आई, आधे नहीं चाहते, सब चाहते हो कि अगर तुम चाहते हो। ये कुरान का तर्जमा है, कुल इन कुंतुम, कुल ऐ नबी कह दीजिए, इन कुंतुम, अगर तुम तुहिब्बून अल्लाह, चाहते हो कि अल्लाह तुमसे मोहब्बत करे। इसका मियार, इसकी कसौटी, इसकी असास क्या है? फत्तबिउनी, अल्लाह के रसूल की पैरवी कर लो, अल्लाह के रसूल की पैरवी कर लो। इस अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी में हमें क्या मिलेगा? हमें दो चीज़ें मिलेंगी, और वो है हमारी असास, वो है हमारी असल, वो हमारी बुनियाद, वो हमारी है हकीकत, और वो हमें आ रही है निजात। फरमाया एक तो अल्लाह तुमसे मोहब्बत कर लेगा, दूसरा वयग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम, अल्लाह तुम्हारे सारी जिंदगी के गुनाहों को माफ़ कर। कितनी बड़ी चीज़ है। एक तुम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बुनियादी चीज़, अगर तुम चाहते हो कि अल्लाह तुमसे मोहब्बत करे, हमें क्या करना है? फत्तबिउनी, अल्लाह के रसूल की हमने पैरवी करनी। जैसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा और किया, सेम ऐसे ऐसे कर गुजरो, खुदा के लिए कर गुजरो, तो क्या मिलेगा? यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम, अल्लाह तुम्हारी सारी जिंदगी के गुनाहों को माफ कर, और अल्लाह तुमसे मोहब्बत करने लग जाए, अल्लाह ताला तुमसे मोहब्बत करने लगे। गुनाह एक ऐसी बुरी चीज है, ये ऐसी गंदी चीज है। गुनाह हो तो नेकी नहीं, अगर नेकी है तो गुनाह है, अगर गुनाह है तो जन्नत नहीं, गुनाह है तो जन्नत नहीं, नेकी है तो जहन्नम नहीं, गुनाह है तो जन्नत नहीं। आदम अलैहिस्सलाम से गलती और गुनाह हुआ, एक हुआ, सारी नेकियां सारी अच्छाइयां अल्लाह ने कहा अब यहां नहीं रहना, क्योंकि ये जगह नेक लोगों की है, नेकी करने वालों की है, जिसके अंदर एक भी गलती आ गई, एक भी गुनाह आ गया, वो इस जन्नत में नहीं रह सकता, निकल जाओ आराम से। एक गलती, एक गुनाह, क्योंकि ये नेकी की, अच्छाई की, जन्नत की गुनाह जिद है। गुनाह है तो जन्नत नहीं है, कभी नहीं। वो गुनाह खत्म होंगे तब जन्नत मिलेगी, वो किसी तरीके में से ख़त्म कर लें, तौबा करके कर लें, अल्लाह को राज़ी करके कर लें, आमाल अच्छे करके कर लें। जैसे आप उन गुनाहों को मिटाना चाहते हैं मिटा लें, तो वो तुम्हें जन्नत मिल जाएगी। अगर एक भी गुनाह बाकी रहा, जन्नत तुम्हारे लिए नहीं है, वो ठिकाना एक ही गुनाह वाले का भी नहीं। गुनाह ख़त्म होंगे पहले, फिर वो जन्नत में जाए। अगर एक भी गुनाह बाकी है तो जन्नत में दाखिला नहीं है। तो मेरे भाइयों, आमाल की वजह से, पहली बात, आमाल की वजह से हम जन्नत का फैसला जहन्नम का नहीं कर सकते। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लन यदखुल अहदुकुम, लन यदखुल अहदुकुम आमालकुमुल जन्ना, कोई भी आदमी उसको उसकी नेकियां, उसके आमाल जन्नत में दाखिल नहीं कर सकते। क्यों? उसकी नेकियां, उसके आमाल जन्नत में क्यों नहीं दाखिल कर सकते? उसके लिए एक कसवटी बताइए। अल्लाह उसके रसूल ने एक ऐसी चीज बताई है, एक ऐसा अमल बताया है कि जो तुम उस पर अमल करके अपनी पूरी जिंदगी गुजार सकते हो।
और वो जिंदगी गुजारने के बाद तुम जन्नत में जा सकते। वो कौन सा अमल है? दो चीजों में, वल्लाह दो चीजों में, दो बातों में। ऐसा समझे कि शायद ये भी मिसाल इस बात के लिए नामुनासिब हो कि जैसे कहते हैं कि कोजा के अंदर समुंदर को बंद कर दिया, ये भी इसके लिए मिसाल काफी नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसीलिए कहा, आप ने फरमाया लोगो बुइस्तु बिजामिल कलिमात, मैं मबऊस किया गया हूं, मैं भेजा गया हूं बहुत से अजीम जामे कलिमात के साथ। कौन से जामे कलिमात? यानी ऐसे कलिमात जो देखने में छोटे से हैं, अगर वो छोटे से अमल को आप कर लेंगे तो जन्नत का जामिन बन जाए। वो छोटे से, एक छोटी सी बात है, ऐसे यानी ऐसे पूरे समुंदर को एक कूजे में बंद कर दिया एक छोटी सी बात करके। आप सल्लम ने फरमाया, दो हदीस है, हकीकी ने कहा कि अगर इन दो हदीसों पर आदमी अमल कर ले तो बस उसका ईमान मुकम्मल और वो पक्का जन्नत में जाए, जहन्नम से बच जाए। सिर्फ दो हदीस, दो हदीसों पर अमल कर ले जो इंसान की जिंदगी के लिए ये काफी। सिर्फ दो हदीस, दो हजार हदीसें, दो हदीसें, अगर आदमी उनके ऊपर अमल पैरा हो जाए तो वो ये इसी कुरान जो मैंने आयत करीमा तिलावत की, कुल इन कुन तुम तुहिब्बून अल्लाह, इसी की तफसीर में आए थे, कुल इन कुन तुम तुहिब्बून अल्लाह, अगर तुम चाहते हो कि अल्लाह रब्बुल इज्जत परवरदिगार मालिक बादशाह वो हमसे मोहब्बत करे तो हमें क्या करना है? फत्तबिउनी, फरमाया अल्लाह के रसूल की पैरवी कर लीजिए। तो क्या होगा? अल्लाह के रसूल की अगर बात हम मान लेते हैं हमें क्या मिलेगा? हमें क्या मिलेगा? अल्लाह पर वल्लाह, सहाबा एक इराबी आया आप सल्लम के पास, सही इब्ने हब्बान के अंदर हदीस, एक इराबी आया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, कहा अल्लाह के रसूल मैं कुरान को याद करता हूँ भूल जाता हूँ, मुझे याद नहीं रहता, कोई ऐसी चीज़ ऐसा कलिमा बतलाएं कि उसका मुतवाजन हो सके। आप सल्लम ने फरमाया हाँ पढ़ा कर, सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ये दुआ पढ़ा। इराबी, इराबी समझते हैं, इराबी कहते हैं ऐसा समझें कि देहाती और शहरी, देहाती को इराबी कहते हैं और शहरी बड़ा बाबू अपडेट और बड़ा पढ़ा लिखा। देहाती जैसी उसकी सोबत, जैसी उसके दिल में आएगी वैसी बात करेगी। कहा अल्लाह के रसूल, उस जैसे उसके मन में आ, कहा अल्लाह के रसूल ये तो सारी बातें अल्लाह के लिए, मेरे लिए क्या है? सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह, ये तो सब मैं अल्लाह की तारीफ कर रहा हूं, मेरे लिए क्या है? मेरे लिए क्या? एक इराबी, आप सल्लम ने फरमाया हाँ तेरे लिए भी, ये नहीं कहा। आप सल्लम के वल्लाह हलीम भी थे, बड़े बुर्देबार भी थे और बड़े इखलाक के मालिक भी थे, डांटा नहीं उनको, कुछ कहा नहीं, कहा तेरे लिए भी है। कहा क्या? ऐसे इराबी ने हदीस में आता है कि जब आप सल्लम ने वो दुआ बतलाई सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, तो उस इराबी ने ऐसे हाथ फैलाकर उस दुआ को पढ़ा और पढ़ने के बाद हाथ को बंद कर लिया। फिर ये सवाल किया अल्लाह के रसूल मेरे लिए क्या है? ये तो अल्लाह की तारीफ है सारी। आप सल्लम ने फरमाया हाँ तेरे लिए भी है, तो ये दुआ पढ़। उसके बाद अल्लाहुम्मा अग़फिरली वरहमनी वहदनी वआफनी वरज़ुक़नी, ये दुआ कर। इसका माना क्या है? अल्लाहुम्मा अग़फिरली, अल्लाह मुझे माफ कर दे, अल्लाह मेरे गुनाहों को माफ कर दे। वरहमनी, अल्लाह मेरे ऊपर रहम कर दे, अल्लाह मेरे से राजी हो जा, मेरे से मोहब्बत कर ले। वहदनी, अल्लाह मुझे हदायत दे दे। वआफनी, अल्लाह मुझे तंदुरुस्ती दे दे। वरज़ुक़नी, अल्लाह ये सारी आगे की चीजें नहीं बल्कि दुनिया में मेरे रिज़्क़ में वुसअत भी दे दे।
कितनी आला दुआ, कितनी आला दुआ। कहा ये तू कर। उसने दूसरी ये दुआ इस हाथ को फैलाकर और बाद में मुट्ठी को बंद कर लिया और वहां से चला गया, वहां से चला गया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अम्मा हादा फकद मला बियदिही बिल खैर। मेरे सहाबा, ये वो इराबी है, आया था खाली हाथ और गया है भर कर हाथ, खैर से भर के गया है हाथ और खाली हाथ आया था। और जहां उसने बात सुनी और उस पर अमल किया और खैर से आपने दोनों हाथ को भर के ले गया। फकद मला बियदिही बिल खैर, खैर के साथ भर के गया। मला कहते भरने। तो मेरे भाइयों, अल्लाह ने बड़ा एहसान किया है, बहुत एहसान किया हम पर, हमें इंसान बनाया, मुसलमान बनाया। तीसरा बड़ा एहसान, लकद मन्नल्लाहु अलैकुम, फरमाया अल्लाह फरमाते लोगों, मैंने तुम पर एहसान किया है कि कद बाता अलैकुम, तुम्हारे अंदर मैंने नबी को मबूस किया। लकद मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बाता फीकुम, फरमाया तुम्हारे अंदर मैं ऐसा नबी मबूस किया है और जो तुम्हें आयात बतलाता है, तुम्हें हदायत के रास्ते बतलाता है, ये भी तुम पर एहसान। अल्लाह ने एहसान नहीं किया, इतना आला नबी हमें दे, हमें उसकी उम्मत में पैदा कर दिया। मेरे भाइयों, कितना बड़ा एहसान है, कितना बड़ा एहसान है। लेकिन हमारी हालत क्या है, हम इस नबी को कमा हक्कुहु नहीं मानते, है ऐसी कि नहीं बात। कोई एक सहाबी तो यारो बतलाओ, किसी एक सहाबी ने आप सल्लम ने, वल्लाह इब्ने कय्यम रहमतुल्लाह ताला की एक बात बड़ी ज़बरदस्त, बहुत बड़ी ज़बरदस्त, कहा एक आदमी को बिठाकर कहने लगा, बतला ये आपके लिए भी बड़ी वसीयत है, बड़ी वसीयत की बात है। एक आदमी को बिठाकर कहने लगा इब्ने कय्यम रहमतुल्लाह अलैह के, बतला आज अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेरे पास बैठे हो, तुझे कहें कि ये बात, ये अमल, ये हुक्म, ये काम कर ले, ये काम कर, तुम उस आप सल्लम की बात को सुनकर आप सल्लम के पास से क्या उस हदीस को, उस बात को लेकर किसी बड़े के पास जाएगा कि यारो बतला मैं इस बात पर अमल करूं कि ना करूं। बतला, बात समझ आई? आप सल्लम मौजूद हों, इब्ने कय्यम कहते हैं आदमी को कि क्या बतला कि आज अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पे मौजूद हों और वो आपको कोई हुक्म करें कि ये काम कर और तू उस बात को लेकर अपने घर में जाए, अपने बुजुर्ग के पास या अपने किसी मौलवी के पास या अपने किसी बड़े के पास, यारो मैं इस बात पर अमल करूँ कि ना करूँ, आपकी क्या राय और क्या मशवरा? उसने कहा शावालिल्लाह, ये कैसे हो सकता है कि आप सल्लम कहें और मैं उस बात को मशवरे के लिए कहीं और लेके जाऊं, ये नहीं हो सकता। कहा तो बतला आप सल्लम तो मौजूद नहीं, क्या ये अहादीस अल्लाह के रसूल की नहीं है, ये आप सल्लम की जबान के निकले हुए मोती और हीरे नहीं, आप इनको सुनकर फिर क्यों अमल नहीं करते, क्यों इनकार कर देते हो, क्यों छोड़ देते हो, क्यों ये बात कह देते हो कि मेरा दिल नहीं मानता, मेरा मौलवी ऐसा नहीं करता, मेरा बाप ऐसा नहीं करता, यारो मेरा दिल नहीं चाहता, बात ठीक है। औज़ु बिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, क्यों ऐसा, क्या आप ऐसा नहीं कर रहे कि आप सल्लम के सामने बैठ कर इनकार नहीं कर, आप सल्लम के हदीस को सामने रख कर, आप सल्लम के हदीस को सुनकर
और उसके बाद अमल न करें तो ऐसा नहीं कि हमने अल्लाह के रसूल का सामने बैठ कर इनकार कर, क्या ऐसा नहीं है? आपको लगता नहीं ऐसा? कितनी हदीस ऐसी हैं हमारे सामने, हम सुनते हैं और अमल नहीं करते। अगर पूछा जाए तो कहते कुछ तो कहते मेरा मिजाज। आज एक भाई बता रहा था, एक आदमी को कहा कि ये बात ऐसे कर अल्लाह के रसूल की नहीं, कहा बात तो ठीक है लेकिन मेरा दिल नहीं मानता। औधु बिल्लाह मिन शैतान रजीम, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अल्लाह के रसूल की यारो, अल्लाह के रसूल की ही नहीं बल्कि अल्लाह ताला की। अल्लाह फरमाते वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयू युहा, मेरा नबी जो मैंने भेजा है वो मेरे हुक्म मेरे आर्डर के बगैर कोई बात करता ही, मैं कहता हूं तो फिर वो आगे बतलाता है। अल्लाह का कुरान कहता है यारो तुम अल्लाह के रसूल की बात को सुनो पर ये बात आगे से कर दो कि यारो दिल नहीं मानता। कैसी अफसोस की बात है। और मुसलमान भी हम पक्के, मोमिन और मुआहिद भी पक्के, मुसलमान बड़े आला दर्जे, औज़ु बिल्लाह ऐसे मुसलमानों से क्या थोड़ा क्या कम था। मेरे भाइयों अगर मुसलमान बनना है खुदा के लिए, अगर मोमिन बनना है, सही माने के अंदर इस्लाम के अंदर दाखिल होना है तो ऐसे बनो जैसे सहाबा थे, जैसे सहाबा थे। अल्लाह की कसम अगर उनकी एक एक मिसाल को लिया जाए, एक एक मिसाल को, हज़रत अली बिन इब्न तालिब को आप सल्लम ने खैबर में झंडा दिया, ग़ज़वा खैबर में, जंग खैबर में, मैदान खैबर में आप सल्लम ने हज़रत अली को झंडा थमाया और साथ में कहा क्या अली इस झंडे को लेकर उन यहूदी बस्तियों की तरफ जा और ना तू बाएं तरफ देखना है ना तूने दाएं तरफ देखना, सीधा होकर धीमे धीमे चल और इस झंडे को थाम कर चल। हजरत अली कहते हैं मैं बात सुन ली, सुनने के बाद मुझे एक बात याद आई, मैं जब चल दिया मुझे बात याद आई कि मैंने ये अल्लाह के रसूल से करनी थी, लेकिन मुझे ये बात भी जहन में कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वसीयत की है कि ना तूने बाएं देखना है ना दाएं देखना, सीधा चल और झंडे को थाम कर उन यहूदी बस्ती में जाओ और दरमियान में जाकर गाड़ दे। तो मुझे एक बात चाहता है, मैंने कहा कि वो बात तो उसका तरीका तो बात का यही है ना कि आप सल्लम के पास आए सामने बैठ कर आप सल्लम से पूछा जाए, यही तरीका, लेकिन क्योंकि आप सल्लम का आर्डर हुक्म मिल चुका था कि ना तूने बाएं मुड़ना है ना देखना है ना दाएं, सीधा चल और धीमे धीमे चल, और उसी तरह आहिस्ता आहिस्ता चल भी रहा आप सल्लम पीछे और चल भी रहे ना दाएं बाएं देख रहे ना दाएं देख रहे, और आप सल्लम से कहते हैं अल्लाह के रसूल अमा या रसूल अल्लाह वहाँ हमने ये क्यों करना है, क्यों लड़ाई करनी है, अमा उकातिलों को हमने उनको क्यों कत्ल करना है, अमा उकातिल क्यों लड़ाई करनी है, ये पूछना था। आप दाएं बाएं नहीं देखा, ऐसे सिमत में जा रहे और इसी हालत में ऊंची आवाज से आप सल्लम से पूछ रहे कि कहीं नाफरमानी ना हो जाए, मुड़कर मैं आप सल्लम से पूछ लूं और उस बात में नाफरमानी ना हो जाए कि जो आप सल्लम ने कहा कि इधर उधर नहीं देखा। कितना ख्याल था उनको आप सल्लम की बात का, लेकिन आज हमें वल्लाह थोक के हिसाब से आप सल्लम के फरामीन को सुनते हैं और नाफरमानी करते हैं, सुनते हैं और नाफरमानी करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से मोहब्बत गजब और गुस्सा ना आए तो क्या, ये आप समझते हैं उस वक्त इतनी रहमतें क्यों थी और आज इतने गजब और अजाब क्यों है? सबब ये हमने इत्तबा को छोड़ा हुआ, अगर आज हम इत्तबा कर ले वही रहमतें लौट आएंगी, अल्लाह की मोहब्बतें लौट आएंगी। आज अगर जहां पे कुछ शेख साहब ने एक बार जिक्र किया, यहां पे मैं समझता हूं यहां पे कुछ हमारे मुल्कों से बेहतर है हालात इस्लाम के लिहाज से, थोड़े से बेहतर हैं, मुकम्मल अच्छे नहीं हैं,
थोड़े से बेहतर है हमारे मुल्कों से, लेकिन अल्लाह की रहमत देखो। शेख साहब कह रहे थे कि जब से मैं आया हूं हमने खजूरों के मौसम के अंदर बारिश नहीं आई ताकि खजूरें खराब ना हो जाए। अल्लाह को कितना ख्याल है तुम्हारी फसलों का, और हमारी फसलें पूरी की पूरी बह जाती। अल्लाह को इनकी फसलों का भी कितना ख्याल है। अल्लाह तो हर ख्याल हमारा रखता है अगर हम अल्लाह की बात को मान, अगर हम अल्लाह की और उसके रसूल की इत्तबा करें। तो मेरे भाइयों, अगर इब्ने कय्यम की बात जो मैंने आपको बतलाई कि वो यानी इराबी की बात और हजरत अली की बात रज़ी अल्लाह तआला यानी दाएं बाएं नहीं देखा, लेकिन आज मेरी और आपकी हालत क्या है? दाएं बाएं तो बहुत दूर की बात है। आप सल्लम ने कहा, अल्लाह ने कुरान में कहा कि तूने गैर महरम को नहीं देखना। हम इतनी बड़ी दाढ़ी वाले, इतनी बड़ी नमाजी और सबको ऐसे ताड़ ताड़ के देख रहे हैं, जबकि अल्लाह ने भी कहा, नबी ने भी कहा नहीं देखना, हम देख रहे हैं। ये छोटी सी बात हमारी नज़रों में, हम इससे नहीं रोक सकते। और मुसलमान भी पक्के के पक्के हैं। मेरे भाइयों, अपने गिरेबान के अंदर झांक के देखिए क्या जिल्लत का सबब यही है। हमने अल्लाह उसके रसूल की तबाह और कुरान और हदीस को छोड़ा हुआ। जो मैंने आपको बतलाया है कि दो चीज़ें, दो हदीसें अगर उस पर अमल कर लो, तुम्हारी ज़ाहरी और बातनी ज़िंदगी जन्नत का सबब बन जाए। दो हदीसों पर, फकत दो हदीसों। कौन सी? एक हदीस है, सही हदीस है, इन्नमल अमालु बिन्नियात। कितनी मुख्तसर और छोटी सी हदीस, लेकिन जामे कितनी है, अल्लाह, जामे कितनी है, बड़ी कितनी है, बहुत बड़ी है। लेकिन एक एक आधी सतर में उसको आप सल्लम ने बयान कर दिया। इन्नमल आमाल, अगर आप में से कोई ग्रामर जानता हो तो मैं आपको थोड़ा सा बतलाऊं। इन्नमा अरबी के अंदर कलमा हसर कहते हैं। कलमा हसर किसको कहते हैं? कलमा हसर का माना कि कुछ भी नहीं, सिर्फ यही है और कुछ भी नहीं। इन्नमा फकत, सिर्फ इन्नमल अमाल। इन्नमा के बाद क्या है? अलिफ लाम। अलिफ लाम ग्रामर में इस अलिफ लाम को अलिफ लाम इस्तगराक कहते हैं कि जो दुनिया के सारे अमाल को घेर कर ले आता, इसको अमाल अलिफ लाम इस्तगराकी कहते हैं। इन्नमल अमाल बिन्नियात, हर किस्म के अमाल, नेकी के जितने भी बड़े हैं जितने भी छोटे हैं, सारे के सारे उनकी बुनियाद, उनकी असास किस बात पर है? नियत पर है। किस बात पर है? नियत पर है। और ये इंसान की बातनी और मख्फी अंदर का ताल्लुक है इस अमाल का, अंदर के साथ इनका ताल्लुक है, जाहरी नहीं, अंदर के साथ। जाहरी भी एक जाहरी भी हदीस, आधी हदीस बातनी पे जिसमें पूरा आधा इस्लाम, और दूसरा जाहरी पे जिसमें पूरा आखिर वाला पूरा आधा इस्लाम। अगर इन दो हदीसों पर इंसान अमल कर ले, वल्लाह जन्नत में जाने के लिए यही सबब का। अगर इस नियत के अंदर आमाल करने के साथ, आमाल से पहले, आमाल के दौरान, आमाल के बाद अगर उस नियत में कोई भी खोट आ गया, कोई भी रियाकारी आ गई, कोई भी गलत उसके अंदर सोच आ गई, तो वो सारे के सारा अमल खत्म और बर्बाद हो जाए, चाहे वो पहाड़ जैसा क्यों नहीं। हज किया, हज से पहले अगर तेरे दिल में आ गया हज तुम इसलिए कर रहा हूं ताकि लोग मुझे हाजी कहें, मैंने हज ही नहीं किया, अब यहां से तू चला नहीं, तेरा हज बर्बाद। हज के दौरान तेरे दिल में आ गया, हज करने के बाद तेरे दिल में आ गया,
तो वो नियत गलत होगी, खराब होगी, वो तेरे सारे आमाल जाया और बर्बाद। इसलिए पूरे आमाल की बुनियाद नियत पर रख। इन आमाल को करने के बाद इन आमाल के खादिम बन जाओ, नौकर बन जाओ, इनको बचाने के लिए नौकर बन जाओ। इन आमाल को बचाने के लिए जो तूने मैंने कर लिए, ये चले जाते हैं, अगर इनको संभालो नहीं, इनकी नौकरी ना करो, इनकी हिफाजत ना करो, तो ये सारे के सारे खत्म हो जाते, ये नहीं रहते। एक दिल का विश्वास तेरे अंदर उल्टा हुआ, तेरे अमाल हाकार हो गए, गलत हो गए, बर्बाद हो गए। एक छोटी सी विश्वास, छोटा सा दिल के अंदर एक नुक्ता, एक राय कायम हुई, पूरी इतनी मेहनत जहां से चला, चौकियों पर बेचारा चलता रहा, 500,000 इधर से दिया, वहां भी बहुत धक्के खाए, और जहां आकर टूट गया हूं, और जहां आकर दिल में कुछ रियाकारी आ गई, दिल में कुछ खोट आ गया, पूरा का पूरा हज बर्बाद। इसकी हिफाजत करना भाइयों, जो भी कोई नेकी का अमल करना है, जो भी कोई नेकी का अमल करना है, फकत किस लिए? अल्लाह रब्बुल इज्जत को राजी करने के लिए, फकत बस, और किसी गरज से नहीं, और आप सल्लम की इत्तबा करनी। आप सल्लम ने जैसे बतलाया ऐसे तरीके के मुताबिक वो अमल कामयाबी और कामरानी को छोड़ दिया। लेकिन अगर हमने इनको छोड़ दिया, आप सल्लम की बात को ना माना और इस बात का इनकार कर दिया, छोड़ दिया, तो फिर वो अमल भी गया और हमारा इस्लाम भी गया। ये है बातनी और मख्फी के साथ इसका ताल्लुक। एक और हदीस है जिसका ज़ाहरी बहुत बड़ा ताल्लुक है ज़ाहरी अमल के साथ। अगर हम उसको छोड़ दिया, हमारा ज़ाहरी भी चला। और इसको बयान करने वाली मेरी और आपकी अम्मी जान आयशा सिद्दीका ताहिरा मुताहिरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, सब कहो रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, ये मेरी और आपकी अम्मा जान का नाम है, जो अफजल तरीन औरतों में जिनका शुमार होता है, आला तरीन, जिन्होंने दिन रात मेहनत करके आप सल्लम से चोटी वाले सवाल पूछकर बड़ी बड़ी आला हदीसें याद करके 2000 हदीस की हाफ़िज़ा अम्मी आयशा रज़ी अल्लाह ताला, 2000 हदीस की रावी, जिन्होंने हम तक ये बात, ये मसले पहुंचाए। इमाम मसरूक, ये हजरत अम्मी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के शागिर्द, अल्लाह अकबर, उनके दिलों के अंदर उम्महातुल मोमिनीन की कितनी कदर और इज्जत थी कि जब आप सल्लम की इन बीवी अम्मी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से बात हदीस सीखने के लिए जाते और वो सीख कर वापस आते और लोगों को बयान करते, तो कैसे करते, किस अंदाज से करते? अन आयशा रज़ी अल्लाह नहीं, हद्दसतनी सादिका, हद्दसतनी सादिका बिन्तु इब्ने सिद्दीक और हबीबतु हबीबिल्लाह, बयान करने का अंदाज, हद्दसतनी, मुझे बयान किया है सादिका जो सबसे सच्ची है और सिद्दीक की बेटी है और अल्लाह के हबीब की हबीबा, अल्लाह के हबीब की हबीबा तो हबीबिल्लाह, अल्लाह के हबीब की हबीबा है, अल्लाह के रसूल की प्यारी बीवी है, वो बयान करती हैं। आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा नाम लेकर नहीं बयान करती, कितने एहतराम के साथ, कितनी सदाकत के साथ उनके शागिर्द आगे हदीस को बयान करते, जो मेरी और आपके अम्मी जान से सीख कर आते।
हद्दसतनी सादिका। अल्लाह अकबर, अल्लाहुम्मा जअलना मिन्हु। अल्लाह हमें भी उन्हीं का साथ नसीब फरमा दे जिन्होंने इस दीन इस्लाम के लिए कुर्बानियां दी, दीन इस्लाम के लिए कुर्बानियां दी और इस दीन को हम तक पहुंचाया, अपनी परवाह नहीं की, अपनी जान की परवाह नहीं की, अपने माल की परवाह नहीं की और अपनी औलाद की परवाह नहीं की। कहा ये दीन जो इस्लाम आखिर तक पहुंच जाए, वहां तक पहुंच जाए जहां हम नहीं पहुंच सकते। लेकिन अफसोस आज हम पर के मुसलमान होने के बावजूद आप सल्लम के फरामीन जो हीरो और सोने से कहीं ज्यादा कीमती है, एक कान से सुनते हैं दूसरे से निकालते हैं, एक कान से सुनते हैं दूसरे से निकाल देते हैं। अफसोस हम पर है। मेरे भाइयों, उनको कितना एहतराम था आप सल्लम की बात से, आप सल्लम की भाइयों अम्मी आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से इतनी आला मोहब्बत से बात करने का सबब क्या है कि आप सल्लम की बीवी, क्या आप सल्लम की बीवी हैं। अल्लाह, किसी ने सवाल किया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस दुनिया में औरतों में से सबसे महबूब आपको कौन है? फरमाया आयशा है। उसमें कितने लोग थे, कितने रिश्तेदार भी थे। फरमाया सब दुनिया में सबसे ज्यादा औरतों में मैं मोहब्बत करता हूँ तो आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से। ओ भाइयों, जिससे अल्लाह के रसूल मोहब्बत करें हमें मोहब्बत नहीं होनी चाहिए? और फरमाया अल्लाह के रसूल बतलाइए मर्दों में से, फरमाया उसी का बाप जो मर्दों में से सबसे ज्यादा मैं उसी से मोहब्बत करता हूँ। मर्दों में उनका बाप है और औरतों में उनके बेटी है जो सबसे ज्यादा मैं मुझे महबूब है, जो मुझे महबूब है। और वो आयशा सिद्दीका ताहिरा मुताहिरा वो बयान करती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया, आप सल्लम ने बतलाया, फरमाया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या बतलाया। फरमाया अगर तुम मुसलमान आप सल्लम की उम्मत के लोगों, अगर तुम अमल ऐसा कर लोगे कि जो अमल अल्लाह और उसके रसूल ने नहीं बतलाया, मन अमला अमलन फलैस अलैह अमरुन फहुवा रद्द। ये सही हदीस। फरमाया कि अगर कोई इंसान, ये जाहरी बात कर रहा हूं, पूरा इस्लाम आपको दो हदीसों में मैं बयान कर रहा हूं, एक पूरी दुनिया के आमाल, दुनिया के अंदर कितने भी तुम नेक आमाल कर रहे हो उनका दारो मदार, उनकी असास, उसकी बुनियाद, उसकी असल क्या है? नियत। और दूसरा मन अमिला अमलन फलैस अलैही अमरुन फहुवा रद्द। अगर तुम ऐसा अमल करके आ जाओ, वो अमल ना मैंने बतलाया है ना किया है और ना अल्लाह उसके ना बतलाया है और ना सहाबा ने किया है, अगर ऐसा अमल करके आ जाओगे तो फरमाया फहुवा रद्द, वो मर्दूद है, मर्दूद है, वो बेकार है, अल्लाह के यहाँ उसकी कोई कीमत नहीं, कोई कीमत नहीं। कि जो अमल अल्लाह और उसके रसूल ने नहीं बतलाया, अल्लाह के रसूल ने नहीं किया और सहाबा ने नहीं किया। इस बात पर तवज्जो करनी भाइयों, बहुत तवज्जो की जरूरत है। हमारे अंदर ये अमल बहुत ज्यादा है। बिदती इंसान, ये बिदत को ईजाद करने वाला जो बिदती लोग हैं, मैं तो कहता हूं जिसको इमाम हुसैन ने इस बात से नकल किया है। इमाम हुसैन बहुत बड़े इमाम और मुहद्दिस गुजरे हैं, उन्होंने अपनी किताब के अंदर लिखा है कि मेरे नज़दीक बिदती आदमी
सबसे ज्यादा बुगज रखने वाला अल्लाह उसके रसूल से ये है। अल्लाह के रसूल की हदीस से सबसे ज्यादा बुगज रखने वाला बिदती इंसान है, बिदती इंसान है जो अल्लाह के रसूल को नहीं मानता हकीकत में, अल्लाह के रसूल के दीन पर नहीं यकीन करता और आप सल्लम की जबान पर भी नहीं यकीन करता। सारे जुर्म इस बिदती इंसान के कि जो इस्लाम के अंदर नई इजाद कर लेता, इसको बिदती कहते। और सारी मखलूक में से सबसे गंदा तरीन इंसान ये बिदती इंसान, पूरी मखलूक में से इमाम उज़ैर के नज़दीक कि वो उसका शेवा और अमल क्या है। फरमाया अहलु बिदअतिन इदा हदस्तु बिहदीसिन बिखिलाफ बिदअतिन अबगदल हदीस। फरमाया कि अगर बिदती इंसान को कोई हदीस अल्लाह के रसूल से बयान की जाए कि भाई जो तू काम कर रहा है वो हदीस और कुरान में नहीं है और ये है अल्लाह के रसूल की हदीस, ऐसा कर ले तो वो इंसान अल्लाह के रसूल की इस हदीस से बुगज करने लग जाता है, इससे अदावत करने लग जाता है, इससे अपने दिल के अंदर इनाद पैदा कर लेता है, इस हदीस के खिलाफ कोई ना कोई सोचने लग जाता है कि मैं इसके खिलाफ क्या बात करूं, कोई तलाश करने लग जाता है। इमाम उज़ैर कहते हैं सबसे गंदा इंसान ये। हम कहें भाइयों ये बिदत है, ये मिलाद मनाना, ये चीज रस्मों रिवाज करना और ये चीजें जो मौत के बाद हम करते हैं ये सारी बिदत हैं, इसको छोड़ दो, अल्लाह के रसूल की हदीस ये है, तो वो अल्लाह के रसूल इस हदीस से बुगज करने लग जाते। वो नहीं छोड़ता बल्कि हदीस से बुगज करने लग जाता। ओ खुदा के लिए बात कहने वाले को ना देखो, ये देखो कि बात किसकी, बात किसकी है, रोक कौन रहा है और बतला और हुक्म कौन कर रहा है। तुम बुगज किससे कर रहे हो, मेरे से नहीं, हदीस से बुगज कर रहे हो। खुदा के लिए अपने दिल के अंदर अपने दिमाग के अंदर इस बात को जगह दो, मेरे से या किसी से बुगज नहीं कर रहे। जब मैं आपको आप सल्लम की हदीस सुना रहा हूं तो तुम उसको नहीं मान रहे और अपनी बात जो नहीं बनाई हुई है उसको मान रहे हो, तो अल्लाह के रसूल की इस हदीस से बुगज कर रहे हो। मेरे से, मेरे से नहीं बोलते भाई इससे बात नहीं करना, क्यों, इसने ऐसे हदीस सुनाई, हदीस अल्लाह के रसूल की मेरी है, मैंने आप सल्लम की बात आप तक पहुंचाई है, मेरे से बुगज क्या, मेरे से बुगज नहीं है हकीकत में, अल्लाह के रसूल की हदीस से बुगज, मेरे से बुगज नहीं, मैंने आपका क्या बिगाड़, मैंने तो आपको एक अल्लाह के रसूल का पैगाम सुनाया, हकीकत में मेरे से बुगज नहीं, अल्लाह के रसूल की हदीस से बुगज। तो सबसे ज्यादा इमाम मालिक कहते हैं कि मेरे नजदीक वो बिदती इंसान अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नऊज़ बिल्लाह झूठा कहता है और खाइन कहता है, जबकि अल्लाह ने कुरान में कह दिया अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुम इस्लाम दीना, मैंने इस दीन इस्लाम को मुकम्मल कर दिया है। तो बिदती कहता है नहीं, ये कमी रह गई थी, ये कमी रह गई और नई नई चीजें ईजाद करके लोगों में नशर करता, ये बिदती इंसान। कितनी ऐसी रसूमात जो हमारे माशरे के अंदर पाई जाती हैं जिसको ना कुरान हदीस बयान करता है, आप सल्लम ने उसको मना किया है, लेकिन हम उसको कर रहे हैं, कर रहे हैं, कर रहे हैं, क्यों, क्या मानी इसका, इनकार नहीं तो क्या है, इसको तुम क्या क्या नाम देते हो। जो इमाम की मैंने आपको बात सुनाई थी कि इमाम ने कहा, इमाम इब्ने कय्यम ने कि एक आदमी को कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके पास मौजूद हों, किसी बात का हुक्म दें, तो वो बात लेकर किसी भाई बड़े के पास, अपने बाप के पास, अपने किसी बुजुर्ग के पास जाएगा, यारो ये बात मुझे अल्लाह के रसूल ने अभी अभी कही है, क्या मैं इसको मानूं या ना मानूं, क्या मैं इसको मानूं के ना मानूं, कितनी अफसोस की बात है, बात कर कौन रहा है। ओ मेरे भाइयों, मेरी और आपसे तो वो औरतें कहीं ज्यादा बेहतर थी जो अंसार की औरतें थी। हदीस में आता है
कि मदीना मुनव्वरा में इशा के बाद आप सल्लम ने अनसार मदीना को हिजाब का हुक्म दिया कि लोगों आज के बाद तुम अपनी औरतों को पर्दे के साथ निकालना। इशा के बाद हुक्म मिला पर्दे का औरतों को, और वो अंसारी जो चंद बैठे थे वो घर में गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बात को, कुरान की आयात को लेकर घर में गए, कहा आज मुझे, हमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे हुक्म दिया है। कहा अच्छा, अपने बिस्तरों को, चादरों को फाड़ा, ओढ़नियां बनाई, पर्दे बनाए, बड़े बड़े बुरखे बनाए। सुबह इशा के बाद फजर तक कितना वक़्त होता है? कहा अगर हम सो गई तो फजर में ओढ़नियों के बगैर कैसे जाएंगे? रात भर अंसार मदीना की औरतें सोई नहीं, आप सल्लम की बात को सुना, सारी रात अपनी चादरें और अपने बिस्तरों के पर्दे फाड़ फाड़ कर ओढ़नियां बनाई, और सुबह फजर की नमाज में मस्जिद नबी में सारी औरतें पर्दे के साथ, हिजाब के साथ निकली। आज मेरी और आप की हाल, आप सल्लम की बात सुनते हुए एक महीना नहीं कितने साल बीत गए, आज भी हम पर वो हदीस असर नहीं कर रही, वो बात असर नहीं कर रही। मुसलमान भी मैं और आप पक्के, आप सल्लम की बात सुनाते, खुदा के लिए मेरी और किसी और की बात हो उस पर ना मानो, उसको छोड़ दो, उसको फेंक दो। लेकिन जब आमना के लाल की, मदीने के सरदार की और दुर्रे यतीम की और आप सल्लम सैयदुल अंबिया की जब बात आ जाए, खुदा के लिए उसको माथे से लगा लिया करो और अमल करके दिखा दिया करो। इसी में मेरी और आपकी निजात, ना तो हमारी नहीं गुमराही है, बर्बादी। हम कभी भी वो निजात नहीं पा सकते। तो मेरे भाइयों, खुदा के लिए ऐसा अमल कीजिए कि जैसा सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन। आज हम आप सल्लम की तारीफ करते थकते हैं। आप सल्लम की जुल्फें, आप सल्लम के दांत, आप सल्लम के कपड़ा, आप सल्लम की जूती, आप सल्लम का जुब्बा, आप सल्लम का खाना, बस इसी पर हमने अपनी जिंदगी को गुजारी, बस यही हमारी कहानी, यही हम। लेकिन उन लोगों के वो हकीकत को देखते थे कि आप सल्लम ने हमें हुक्म क्या दिया, लेकिन हम आप सल्लम की जुल्फे वाह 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 कुर्बान जाए कुर्बान जाए, आप सल्लम के दांत वाह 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 कुर्बान जाए कुर्बान जाए, लेकिन वो उनके अंदर ऐसी तब्दीली आती थी। अल्लाह अकबर, समामा बिन असाल के बात सुनी होगी आपने। समामा बिन असार ये बहुत बड़े घराने के थे, काफिर थे, यमन के थे, बादशाहों की लड़ियों में से थे, और आप सल्लम के पास, ये वैसे उमरा के लिए आ रहे थे, काफिर थे, सहाबा ने पकड़ा, आप सल्लम के पास ले आए। किस्सा मुख्तसर मैं कर रहा हूँ कि मुसलमान होने के बाद देखो अभी चंद मिनट मुसलमान, कहा अल्लाह के रसूल अब मैं मुसलमान हो गया हूँ, अब बतलाओ मैं उमरे के इरादे से आया था, अब क्या इस मज़हब में उमरा करना जायज़ है कि नहीं? अगर जायज़ है तो मैं चला जाता हूँ, अगर नाजायज़ है तो मैं यहीं से वापस चला जाता हूँ। चंद मिनट मुसलमान हुआ क्यों? आप सल्लम ने फरमाया जायज़ है, करो। मक्का का रुख कर लिया, मक्का वालों को खबर मिली कि समामा यहाँ से आ रहे हैं। बड़े ताजर थे, बड़े मालदार थे, पूरे मदीने और मक्का के लोग उसी की गंदम लाई हुई खाते थे, बड़े ताजर थे। और जब मक्का में उनको खबर मिली तो वो जैसे कोई आदमी मुसलमान हो जाता है या काफरों में रहकर, तो उनका क्या जहन होगा? उनके एक तंग करने का प्लान बना लिया कि इनको तंग तो करेंगे कि तूने अपने माँ बाप दादा के दीन को छोड़ दिया। आया, सभी अहले मक्का इकट्ठे हो गए, कहा तू साबी बन गया, तू बेदीन बन गया, तू साबी बन गया। जैसे आज कुरान हदीस पर कोई चल जाए तो उसको कहते तू वहाबी बन गया, आज को कुरान हदीस पर चल जाए तो उसको क्या कहते? तू वहाबी बन गया। वो कहते थे तू साबी बन गया, बेदीन बन गया, वल्ला वजन एक ही है।
फरमा तू वाबी साहबी बन गया। साबी, साबी कहते हैं अपने माँ बाप के दीन को छोड़ने बेदीन को साबी कहते हैं। एक होता असहाबी, एक होता साबी। सभी अहल मक्का लोग उनको कहने लगे। उसने कहा नहीं, मैं साबी नहीं बनाऊं, अना इत्तबात रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात पर और आप सल्लम के हाथ पर इत्तबा कर ली है, बैत कर ली है। आज के बाद मैं आप सल्लम की बात सुनूंगा। तुमने मुझे जो तंग किया है सुनो, वालम जान लो आज के बाद मक्का वालों को मेरी तरफ से कोई गंदम नहीं मिलेगी। अगर आप सल्लम नहीं कहेंगे तो मैं गंदम नहीं आपको दूँ, आप भूखे मरेंगे। ऐसे सभी बेचारे हाथ बांध कर आप सल्लम के पास पहुँचे। अल्लाह के रसूल जाने दीजिए, ये अगर गंदम रोक लेगा तो हम मर जाएंगे। उनका ईमान और जज्बा मोहब्बत कैसी थी। नहीं पूछा आप सल्लम की जुल्फे बतलाइए, आप सल्लम के दांत बतलाइए, आप सल्लम की ये चाल बतलाइए, आप सल्लम की जुब्बा। ओ भाइयों ये तो बात की, आप सल्लम का अमल भी किसी को बतला दिया करो। आप सल्लम का अमल और हुक्म क्या था वो नहीं बतला। हिरकल ये जो बादशाह, हिरकल बादशाह रूम का बादशाह था, रूमी बादशाह अबू सुफियान काफिर, अबू सुफियान के पास जब पूछने लगे कि बतला, ये नहीं पूछा। जब अबू सुफियान उनके पास गए तो हिरकल ने क्या पूछा, जुल्फे बतला, नबी की जुल्फे कैसे, जो तुम्हारे पास जिसने नबूवत का दावा किया उसके दांत कैसे, बतला उनकी चाल कैसी है, बतला वो कपड़े कैसे, जुब्बा कैसे पहनता। नहीं फरमाया बतला उसने कभी जिंदगी में झूठ बोला है कि नहीं। हिरकल ने अबू सुफियान को सवाल किया, बतला उसने कभी जिंदगी में झूठ बोला, कहा नहीं। वो भी काफिर है, वो भी काफिर, जिससे सवाल किया जा रहा वो भी काफिर और जिससे हो रहा वो भी काफिर। कहा नहीं, हमने जिंदगी में मक्के में रहकर उससे कभी झूठ नहीं सुना। कहा कभी उसने अमानत में खयानत की है, कहा नहीं। कहा वो दावत किसकी देता है, कहा अल्लाह अल्लाह ताला की, शिरक को छोड़ने की। कहा ये पूरी दुनिया में छा जाएगा, पूरी दुनिया में ये गालिब आ जाएगा और मैं भी जिंदा रहा तो इसी की इत्तबा करूं। उसने नहीं सवाल किया जो आज हमारे मुसलमानों के अंदर सवाल इस झंझन में पड़े हुए और हकीकत से मौज, जुल्फों और दांतों के अंदर बस हमारी जिंदगी गुजर गई। आप सल्लम का अमल क्या है, आप सल्लम का हुक्म क्या है और हमें किस चीज का सवाल करना चाहिए, क़यामत वाले दिन पूछा जाए बतला नबी की जुल्फे कितनी थी, कौन सी काली थी या सफेद थी, दांत कितने थे। नहीं, जो सवाल किया जाए वो हम क्यों नहीं उस पर अमल करते और उसको हम क्यों नहीं पूछते लोगों से। वो काफिर है और जवाब देने वाला भी काफिर है। कहा अल्लाह के रसूल कभी खयानत की है, नहीं। कभी झूठ बोला, कहा नहीं। कहा वो दुनिया में छाएगा। ये नबियों की सिफत ऐसे ही होती है। ये नहीं कहा कि उनकी शक्ल अगर ऐसे है, उनके अगर कद ऐसा है, उसकी जूती ऐसी है, उसके कपड़े ऐसे, तो फिर वो नबी नहीं। लेकिन हमारी दुनिया तेता कहाँ पड़ी, किसके पीछे लग गई। तो मेरे भाइयों, खुदा के लिए, खुदा के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा कर लो। आप सल्लम की बात आ जाए तो उनको आंखों से लगाओ और अपने दिल से लगाओ और उस पर अमल कर लो। अमल करोगे, करोगे। ये मेरी और आपकी बात हो तो उसको अल्लाह की कसम दीवार पे नहीं, मैं तो कहता हूँ गटर में फेंक दो, कोई बात नहीं। लेकिन जब आप सल्लम की बात आ जाए, जो दुनिया का इमामुल अंबिया है, जो दुनिया का सरदार है, जिसको अल्लाह ताला ने जन्नत का वारिस, जन्नत का इमाम बनाया है और सबसे आला तरीन उम्मत का वारिस बनाया है, तो उस उसकी बात का कभी इनकार खुदा के लिए ना करें। ये इनकार ही है कि सुने अमल ना करें, इसको इनकार ही कहते हैं, इसको इनकार ही कहते हैं। अल्लाह की कसम इसको इकरार नहीं कहते। कोई चीज़ तेरे से मांगे तू कहे मैं ये तो नहीं दे सकता, लेकिन बात आपकी ठीक है, इसको इनकार कहेंगे या इकरार कहें। कोई तुझे हुक्म दे पानी लेके आ, तू कहे नहीं ये तो मैं नहीं लाऊंगा, लेकिन बात आपकी सच्ची, बात आपकी ठीक है, पानी आपको चाहिए लेकिन मैं ला के दूंगा नहीं। जबान से भी ना कहे, ला के ना दे, तो उसको फरमा बरदार कहेंगे कि ना फरमान कहें। आप सल्लम के खुदा के लिए हम बात सुनते हैं, आप सल्लम का चेहरा ऐसे है,
आप की नमाज ऐसे है, आप ने कभी किसी को धोखा नहीं दिया, आप ने कभी झूठ नहीं बोला, आप ने कभी नमाज नहीं छोड़ी, आप ने कभी दाढ़ी को नहीं काटा। ये सारी बातें अल्लाह के रसूल की हम सुनते हैं और मानते नहीं हैं। बतलाओ इसको, नाफरमान कहते हैं कि फरमा बरदार कहते हैं? हम कहाँ हैं, कहाँ जा रहे हैं? सुनो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुनो। आप हजरत ज़ैद इब्न अरकम सब कहो रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ये एक बार इन्होंने बैन, बैन पता किसको कहते हैं, इन्होंने बैन की, बैन पता कि आप शायद पता नहीं होगा, बैन कहते हैं कि एक आदमी मजबूरी में किसी से लाख रुपए की मिसाल के तौर पे कोई चीज़ ले उधार में, उधार में मैंने आपसे उधार में 1,00,000 रुपए की कोई चीज़ ले ली और उसी मजलस में दूसरे आदमी को नकद में 90,000 की दे, उसी मजलस में 90,000 की दूसरे आदमी को दे दी, तो ये है बैन और ये इस्लाम में हराम है, ये इस्लाम में हराम है, ऐसा नहीं है। हाँ तुमने अपनी चाहत से मर्जी से आपके वो समझ में वो लाख की थी, बाद में उसको पाला पोषा या जैसे भी बाद में आपको पता लगा यार मुझे गलती लग गई या मेरे से कम हो गया, तो वो एक और बात है, लेकिन जानबूझकर पता है ये 90,000 की है लेकिन उधार में उससे ले रहा है अपने काम को चलाने के लिए, दूसरे को 90,000 की दे देता है अपने काम को चलाने के लिए जहाँ से मुझे नकद मिल जाएंगे और उसको तो मैंने महीने में देने, तो ये हराम है एक ही मजलस में ये काम करना, ये हराम है, इसको बैन कहते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फरमाया लो अन्नकुम रदीतुम बिल हयात दुनिया बेवाखस्तुम बि अज़नाबिल इब्ल वल बकर, फरमाया वतबायअतुम बियैन, फरमाया वशगलतुम बिज़रई सल्लतल्लाहु अलैकुम अद्दुल्लह, फरमाया अगर तुम ऐसी दुनिया की जिंदगी में ऐसी बै पर राजी हो जाते हो, ऐसी बै को करने पर काम शुरू कर देते हो, तो फरमाया ऐसी रजात तुम्हारे लिए ऐसे है कि जैसे दुनिया के अंदर आदमी माल ऊंट बकरिये और गाय के साथ मोहब्बत करने वाला हो जाता है, तो वो जैसे लट्टू नहीं होता दुनिया के पीछे पड़ गया। फरमाया ये इंसान दुनिया के पीछे मोहब्बत करने वाला, दुनिया के पीछे भागने वाला, ऐसे इंसान के ऊपर सल्लतल्लाहु अलैकुम अद्दुल्लह, फरमाया पूरी जिंदगी अल्लाह उसके ऊपर जिल्लत को मुसल्लत कर देता है, कभी इससे कोई जिल्लत खत्म नहीं हो सकती, जितनी चाहे कमाई कर ले, जितनी चाहे मामलात कर ले, अल्लाह की जिल्लत अल्लाह के इसके ऊपर जिल्लत और रिसवाई इसके ऊपर कायम रहती है, इसको कोई कायम नहीं रखने वाला। और दूसरी हदीस में है लौ तरक्तुमुल जिहाद फी सबिल्लाह, अगर तुम जिहाद को छोड़ देते हो तो फिर भी तुम पर जिल्लत कायम रहेगी, कभी तुमसे वो जिल्लत ख़त्म नहीं हो सकती। आज मुसलमान पूरी जिल्लत की ज़िंदगी क्यों बसर कर रहे हैं, उसकी वजह यही, हमारा लेन देन कारोबार भी ऐसा और जिहाद को भी हमने छोड़ा हुआ, ये दो चीज़ें हमसे दूर और जिल्लत हमारे ऊपर हावी, अल्लाह की जिल्लत कभी नहीं ख़त्म हो सकती, क्योंकि ये मेरी और आपके सच्चे नबी के सच्ची ज़बान से ये बात निकली हुई है कि अल्लाह की जिल्लत अल्लाह ताला की तरफ से जिल्लत उसके ऊपर क़यामत तक कायम रहती है जब तक इन बातों को छोड़ नहीं देता। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह मुझे और आपको ऐसी जिल्लतों से बचा ले और ऐसी गंदी तिजारतों से अल्लाह हमें बचा ले, और सही मानों में सही तिजारत सही काम करने की मुझे और आपको अल्लाह तौफीक अता फरमा दे, और जब नबी करीम आला तरीन की बात आ जाए सुन ले खुदा के लिए इस कान में चली जाए, तो खुदा के लिए उसको दिल में जगह दे दो, उसका इनकार ना करो, ये मेरी बात नहीं आपकी बात नहीं, अपने दिल की मान कर खुदा के लिए इस बात को ना छोड़ो ना छोड़ो, मैं और आप मरने वाले हैं अल्लाह यही पूछ ले, खुदा के लिए नाराज़ ना होना। मैं हाथ बांध कर कहता हूँ कि जो आदमी आप सल्लम की इस दाढ़ी को मुड़वा देता है इस वजह से कि मैं सोना नहीं खूबसूरत नहीं जमीन नहीं लगूँगा अच्छा नहीं लगूँगा, अल्लाह कहते हैं अच्छा इसी में है, ऐ नबी तू अपनी दाढ़ी को रख ले, ऐ नबी आगे कहता है अपनी उम्मत को तुम दाढ़ी को रख लो, और मैं कहता हूँ नहीं यार खूबसूरत नहीं लगे, बतला इसने किस बात का इनकार किया, अल्लाह के रसूल की बात का इनकार, और खुदा के लिए एक छोटी सी हमारी नज़रों में बात है लेकिन शायद शायद अल्लाह ना करे अगर एक छोटा सा सवाल, बाकी तो बड़े बड़े सवाल बाद में होंगे, अगर यही अल्लाह कर ले कि तेरा चेहरा नबी के चेहरे वाला पसंद नहीं, आपको नबी का चेहरा ही पसंद नहीं,
नहीं नहीं, मैं आपके नाम पर कुर्बान हो जाऊं, नबी का चेहरा मुझे नहीं पसंद, तू झूठ बोल रहा है। कैसे, तेरे चेहरे से तो लग रहा नहीं। एक सहाबी बतला दे तू खड़ा होकर कि जिसने ये कहा हो कि आप सल्लम से बात हुक्म सुना हो, उसने कहा मैं नहीं मानूंगा, या उसने सुनकर ना माना, या उसने सुनकर ना माना हो। एक एक लाख कई हजार सहाबा, उनमें से कोई एक किसी को याद जिसने नबी की बात सुनी हो और उसने ना मानी? खुदा के लिए हम भी उसी नबी की उम्मत, उन्हीं सहाबा और मुहद्दिसीन के पैरोकार हैं, उन्हीं के वो हमारे बड़े और हमारे अल्लाह के रसूल हमारे रूहानी बाप, हमारे रूहानी बाप। बल्कि आप सल्लम ने फरमाया अला इन्नम अला मंजिल वालिदकुम, मैं तुम्हारे लिए एक वालिद की जगह पर हूँ। वालिद अपने बच्चों की कैसे रहनुमाई करता है, उसको आग से बचाता है, उसको हर बुरे कामों से बचाता है, उसको वसीयत करता है बेटा इधर नहीं जाना, इधर नहीं जाना। वो हमारे एक रूहानी बाप, उन्होंने हमारी तरबियत की और हम उनके इनकार कर। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह मुझे और आपको आप सल्लम की बात अपने दिल के अंदर जगह देकर मानने की और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला जो मेरी और आपके अंदर कमी है अल्लाह तो दूर दूर फरमा दे, अल्लाह हम सबको जन्नत में ऐसा इकट्ठा फरमा दे। अल्लाह जो हमारे अंदर कमियां और कोताहियां, अल्लाह खुदा के लिए, अल्लाह तो अपनी रजा के लिए, अल्लाह तो अपने रहमान होने की वजह से अल्लाह तो माफ़ कर दे, अल्लाह तो माफ़ कर दे। अल्लाह का वादा है कि मैं माफ़ कर देता हूँ, कि जो आदमी मेरे नबी की बात मान लेता है मैं राजी भी उस पर हो जाता हूँ और मैं उसके सारे ज़िंदगी के गुनाहों को भी माफ़ कर देता हूँ। आज तुम मानने का तुम अज़म कर लो, अल्लाह कहता है मैं उससे मोहब्बत भी करूँगा और मैं उसकी ज़िंदगी के गुनाहों को भी माफ़ कर दूँगा। ये कुरान मजीद है। अल्लाह ताला से दुआ है मुझे और आपको जो सुना जो सुनाया अल्लाह उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्ला बलागुल मुबीन।